आज मैं 12 बजे दिन में उठता हूँ, जिसे देखकर मेरी मम्मी मुझे बहुत सारा बात बोलने लगता है। तेरा एग्जाम पास आ गया है और तू स्कूल भी नहीं जाता, और तू हमेशा मोबाइल देखती रहे, और तू रात में लेडीज होती और रात में कभी पढ़ती नहीं। ऐसे कैसे हो सकता है कि तू पास हो जाओ? यह बात सुनकर मैं भी सोचने लगा, मेरी मम्मी मेरे लिए ठीक बोल रही है और मैं आज से पक्का मेहनत कर पाऊंगा। रेडी होकर जाती हूँ। कोचिंग पढ़ने के लिए कोचिंग में होमवर्क बनाकर नहीं किया, इसलिए मेरे साथ मुझे एक दो बात सुनकर बैठा देता है और बोलता है, कल से होमवर्क बनाकर आना, नहीं तो मैं तुझे कल से पक्का मारूंगा। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट।